अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाउ आर यू ऑल? होप यू ऑल आर फाइन, वी आर आल्सो फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब, आज मैं आपके साथ बड़ा आजमूदा टोटका बताने वाली हूँ खांसी के लिए, जो सिर्फ 3 दिन का इस्तेमाल आपको खांसी से बचा सकता है। इसमें मैंने 3 से 4 लौंगा लिए हैं, 1 से 2 चुटकी अजवाइन है, क्वार्टर टीस्पून चाय की पत्ती है, 1 टुकड़ा दालचीनी का और 1 टुकड़ा 2-2 इंच का टुकड़ा है, 2 इंच का टुकड़ा अदरक का। अब आपने करना क्या है, करना ये है कि आपने पानी बॉईल करने रखना है, 1 कप फुल करके पानी बॉईल करने रखना है और फिर इसमें जब पानी में बॉईल आ जाए तमाम चीज़ें रख देनी है और 5 से 6 मिनट के लिए इसको ढककर हल्की आंच पे पकाएंगे, ताकि सारा जो इसका एसेंस और उमा वगैरह सब उस पानी में जज़्ब हो जाए। और फिर उसके बाद इसको स्ट्रेन कर लेंगे और स्ट्रेन कर लेंगे। आज़मूदा तो ये है कि आप बेहतर ये होगा कि आपको रात को सोते वक़्त इसको पी के सोना है और इस बात का ध्यान रखें कि आपको इसको पीने के बाद कोई पानी वगैरह कुछ नहीं पीना। अगर रात को सोते वक़्त नहीं पी रहे हैं तो फिर आप 2 घंटे तक कुछ ना पानी पिएँ। और और इस रेसिपी को इस रेमेडी को ट्राई करें तो ज़रूर मुझे अपनी राय से आगाह कीजिएगा। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। अल्लाह हाफ़िज़।